सी आप जो ना आप इंडिविजुअल बात न करें, क्योंकि एक एजेंट के लिए बात आप कर रहे हो, जो वो मेन उसका जो काम ही वो डुप्लीकेट सर्टिफिकेशन बनाना है, 5,000 में डुप्लीकेट सर्टिफिकेट बनाता है, विच ही हैज एडमिटेड ऑन द टेलीविजन, और उसके पास बहुत सारे प्रूफ है, उसकी FIR दर्ज है, बिकॉज एक पर्टिकुलर क्रिमिनल और किसी के साथ जो ना हम बात करें, वो भी जो ना इन दिस इशू, दैट इज़ नॉट राइट, बिकॉज फर्स्ट थिंग यू हैव टू स्टडी द थिंग कि उसके बैकग्राउंड क्या है, जो डुप्लीकेट सर्टिफिकेट बना के जितनी फिल्में जो है एक्सपोर्ट होती है, जब तक उनको सर्टिफिकेट नहीं मिलता था, यू आर सप्लाइंग देम द डुप्लीकेट सर्टिफिकेट विद द सेम नेम एंड अदर थिंग, इफ़ यू वांट टू गो एंड चेक ऑन द ऑनलाइन, जितनी भी पायरेसी होती है अभी भी जो है ना बहुत सारे सर्टिफिकेट जो है ना इसके बनाए हुए दिए हुए. CBFC. So, the counter complaint somewhere he mentions about. So let it be. You can ask him, you ask the police, not me. So we have next. So many filmmakers today have branded the board as Sanskari board, claiming that perhaps the board is behaving like a moral police. So what is your take? I'm performing my duty. I'm working on the what the they have given me, a rule book and act. So I'm following that. So if I'm following that, that is my job to follow that. If somebody has not followed that, so that is their problem. Because of that, they have been caught on the this thing and cases on. So whatever people call me is my achievement. But you think it's fair of the filmmakers to perhaps? So that is enough. They have to fought for that, and Benegal committee has been formed. Now they will make the rules, and according to it will go to for the further what I will get, I will follow those. Sir, in a magazine interview where I read of yours, it said that you made a statement saying that earlier filmmakers used to get away with their films because people were not following rules. But now since you make them follow rules, people are pointing fingers at you. So don't you think that a little bit can be pardoned when creativity is concerned? See, creativity, you know, 70% of the, I'm giving the information, 70% of the movie, which I have certified, when I think I came on 21st January last year. Or tab se leke abhi tak 2,300 movie has been cleared only in Mumbai. Out of that, 70% of the movie has only rating system, UA, and without any cut and other thing. There are 3-4 producers who always, whether I am there or somebody else will come after me, or before that, they were always fighting with the censor board because they feel that they are getting the mileage from the CBFC to criticize and go with the this thing. Because today publicity marketing is very costly. Even print media doesn't write anything when the story is a positive. When it's a negative, you print openly and bold way. So they are getting the chance in free publicity. So there's nothing wrong in that from their part. And I don't have anything that whatever they are saying, let them say what they want to do it. So there's nothing is freedom of expression. There's always social media and other media also. When the certain percentage of the people talk about the certain things, but 98% other thing also is there. You have to give the attention on that also. See, there is not my own point of view. It's a government point of view, and what their rules has been framed by the government. Not today, from the time to time. And even this kind of projection now, which is going on, that was in 1967 also, there was a big way industry has taken the voice on that. And Khosla Committee has been formed in those days. But nothing has happened, and they have given the thing in parliament and doesn't allow that. And after that, 2010-2011, Mudgal committee also has been formed, and lot of input and everything has been there, and they have given their recommendation, rating system,
But government has not followed that, and it has not come, bill has not come into parliament. Now is the third time, again, things are coming up. Now let's see what is going on and what will be the result. Whatever they will frame and whatever they will give it to me, I will, if I am there, I will definitely act on that way. देखिए गैंग ऑफ वासीपुर का नाम दिया तो आपने गैंग ऑफ वासीपुर का अगर जो है ना आप देखोगे जो कट्स जो दिए थे और जिसमें गैंग ऑफ वासीपुर में भी जैसे कस वर्ड थे उसमें काटे गए थे और उसके अंदर जितनी भी एक्शन थे बहुत काटे गए थे. ऐसे तो नहीं क्लियर पिक्चर पास हो गई थी बिकॉज रियलिटी उस टाइम मीडिया इतनी फोकस में नहीं थी. आज जो है बिकॉज ऑफ सोशल मीडिया 2006 में इतनी नहीं थी जिस टाइम गैंग ऑफ वासीपुर आर्ट में आई थी. आज जो है ना बहुत विजिबिलिटी है मीडिया की और बहुत से अटेंशन है उसी को लेके. आज तक जो है अपना जो उसकी हैबिट है अनुराग कश्यप की पहली पिक्चर जब फिल्म बनाई थी पाँच से तब से उसकी आज पाँच आज भी रिलीज नहीं हुई है. जितनी भी लास्ट में फिल्में हुई है सबके साथ सेंसर बोर्ड के साथ उसकी फाइट थी. न कि इवन स्मोकिंग के लिए एक साल फिल्म उसकी डिले हुई कोर्ट में केस था. सो ही इज़ यूज टू ऑफ दिस काइंड ऑफ वर्किंग. सो उनके लिए उसमें भी कट्स थे. देन हाउ ही हैज़ गॉट अवे एंड हाउ द थिंग्स आर देयर इन द मूवी दैट ही नोज एंड द प्रीवियस ऑफिशियल मस्ट बी नोइंग ऑफ द थिंग्स कि कैसे हुआ कैसे नहीं. उस टाइम भी बॉम्बे जो उसने यूज़ किया था उसका काटा गया था मुंबई उसको उसने चेंज किया था. बट टुडे मुंबई इज़ नॉट सेंसर बोर्ड कट इट्स अ सेंसर महाराष्ट्र गवर्नमेंट 95 की जो है नोटिफिकेशन है उसके अंदर उसमें ऑब्जेक्ट किया था जबकि मुंबई टाइम चेंज हुआ था. इसके बाद जो है जो भी पीरियड फिल्म थी बॉम्बे वेलवेट थी क्योंकि 1960 की फिल्म थी हमने उसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं दिया. वी हैव क्लियर दोस्त बिकॉज देयर इज़ नथिंग सिंगल काइंड ऑफ थिंग जिसमें CBFC ने किसी की भी विजुअल काटी हो. जहाँ आपने कहा कि ऑस्कर वगैरह की आप इंग्लिश मूवी और हिंदी मूवी में डेफिनेटली फ़र्क है. एक आर्टिस्टिक राज कपूर जो आर्टिस्टिक वे में फ्रेम करता है ऑस्कर की जो आप फिल्में देखोगे जिसमें आपकी लिमिटेड ऑडियंस है इंग्लिश ऑडियंस जो है वो है. बट जहाँ हिंदी रूरल में जाती है उसकी अलग बात है. जहाँ हम लोग डब फिल्में होती है जैसे इंग्लिश मूवी में दूसरे दूसरे लैंग्वेज में डब होती है वी सी द मूवी अकॉर्डिंग टू द लार्जर ऑडियंस कि हमारी ऑडियंस कौन सी फिल्म में जाएगी. इंग्लिश ऑडियंस है तो डेफिनेटली दे आर इन अ डिफरेंट फ्रेमवर्क और उनकी जो क्वालिटी उसकी जो पिक्चराइजेशन एक राज कपूर की पिक्चराइजेशन एक जो है ना बी ग्रेड किसी डायरेक्टर की पिक्चराइजेशन इज डेफिनेटली फ़र्क होता है. एक आर्टिस्ट होता है एक दूसरी जो होती है कि हाउ यू टिटलेट द ऑडियंस सो दैट वल्गरिटी और ऑब्सनिटी पे जो है ना ज़्यादा फोकस होता है कोई आर्टिस्टिक पे होता है. सो इट्स अ व्यूअर इट्स अ पैनल मेंबर हु विल डिसाइड कि हमको किस तरह की फिल्में मतलब जो है देखने को मिलती है और हम उसको कैसे रिएक्ट करें. क्या डेफिनेटली आई टोल्ड दिस थिंग कि आज जो है ना जो तीन चार प्रोड्यूसर है बिकॉज मैंने कहा कि इतनी फिल्मों 2200 फिल्में सेंसर CBFC में आने के बाद 70% ऑफ द मूवी जो है वो क्लियर विदाउट एनी कट पास हुई है. उसके बाद भी जितने प्रोड्यूसर हैं जिनको कट भी दिए गए उसमें से मेरे ख्याल से नाम जो है ना सिर्फ चार या पांच होंगे जिन्होंने इतना नॉइज़ डाला और मतलब इतनी जो है ना पब्लिसिटी भी हुई उसके बाद में यू नो द फेट ऑफ द मूवीज़. तो ऐसे तो नहीं है कि उन्होंने बहुत कुछ ग्रेट काम किया था जिसकी वजह से नॉइज़ हुआ था और उसके बहुत बॉक्स ऑफिस में बहुत अच्छी हो गई उनका नुकसान बिकॉज ऑफ द कट्स हो हुए. हम लोग ने भी फिल्में बनाई है हमारी भी जो है ना बहुत फिल्में जो है कट उस ज़माने में होती थी. तो इसका मतलब ये नहीं है कि बॉक्स ऑफिस में नहीं कट हुआ. शोले जैसी फिल्म बहुत कट हुआ था यहाँ तक कि एंड भी चेंज हुआ था. इसका मतलब ये तो नहीं कि फिल्म नहीं चली. आज भी हम उस क्लासिक फिल्म को याद किए जाते हैं. तो दे आर मूवीज़ जो उस ज़माने से लेके आज उस टाइम टफ होती थी. सेंसर की एप्लीकेशन जाओ तो लगता था कि पिक्चर पास होगी ना होगी. आज ऐसे